हीटिंग रॉड से पानी गर्म करते वक्त ये गलती कभी मत करना। तो अभी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर आप अपनी मॉम से प्यार करते हो तो, नहीं तो ये मकड़ी आपको काट लेगा। नंबर 1, कभी भी लोहे या स्टील के बाल्टी में पानी गर्म मत करना, हमेशा प्लास्टिक बाल्टी का ही यूज करना। नंबर 2, अगर पहली बार हीटिंग रॉड यूज कर रहे हो तो घर वाले को बता देना कि पानी कितना गर्म है, ये चेक करने के लिए छुए नहीं। नंबर 3, हीटिंग रॉड को पानी के बाहर रख के चालू मत करना, नहीं तो ज्यादा गर्म होने की वजह से कुछ इस तरह फूट सकता है। नंबर 4, कभी भी प्लास्टिक के बाल्टी में हीटिंग रॉड को ऐसे साइड में मत रखना, क्योंकि इससे बाल्टी पिघल सकती है। अब कमेंट करके बताओ इस वक्त आप